अस्सलाम वालेकुम। कुछ दिन पहले ये हमने एनडी टेक्नो 700 चेन सॉ ख़रीदा था। तो वैसे तो मुझे इसे अनबॉक्स करना था, लेकिन जहाँ से हमने ख़रीदा उसके साथ कुछ और सामान ख़रीदा था, तो उन्होंने इसको खोल के इसके अंदर कुछ और चीज़ें डाल के इसकी जो गाइड थी, सॉ गाइड, उसको इन्होंने अलहदा से पैक कर दिया हुआ था। तो वो अनबॉक्सिंग तो ऐसा सच ये नहीं है, लेकिन ऐसा सच है भी है, क्योंकि अभी हम इसको ज़रा फिक्स करेंगे। We'll try to put it together and show what was in the box. और बहरहाल we'll put the box away. तो I've got two types of oils with it. एक तो 2 स्ट्रोक ऑयल है जो इसमें इसके फ्यूल के साथ मिला के ऐड करना पड़ेगा। दूसरा जो ब्लेड को, जो सॉ के ऊपर ऑयल चलता है, वो है। वो हमें तो उन्होंने यही बताया कि आम इंजन ऑयल जो है अच्छी क्वालिटी का लेके उसमें डाल दें तो वो चलेगा। ये इसके साथ जो फ्यूल कैन इसके साथ आया है, इस तरफ हम वो 2 स्ट्रोक ऑयल डालेंगे, इसके बीच में हम जो पेट्रोल है वो डलेगा, और दोनों मिक्स करके तो वो फिर आप अपने चेन सॉ में डाल के चेन सॉ को चलाते हैं। मैं अभी पढ़ रहा था तो उन्होंने उसके ऊपर लिखा है कि जो ऑयल आप मिक्स कर लें वो 1 महीने से ज़्यादा ना पड़ा रहे। अगर वो महीने से ज़्यादा पड़ा रहे तो फिर आप उसको डिस्कार्ड कर दें, नया ऑयल बनाएं और उसको उसमें डालें, या तो बनाएं ही उतना का ऑयल जितना आपको यूज़ कर लेना। ये तो खैर वक्त के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता जब हम काम करेंगे और हमें हमारे अपने आइडियाज़ भी बेटर होंगे कि हमारा कितने काम के लिए कितना ऑयल हमें ज़रूरी है। ये वो हो गया। इसमें कुछ इसकी 1-2 स्क्रूज़ हैं, एलन कीज़, कुछ टूल्स वगैरह हैं इसके। अच्छा, बहरहाल ये इसका बुकलेट है जो इसके साथ इसकी इंफॉर्मेशन के लिए है। ऑब्वियसली चेन, गाइड रेल, और ये इसका प्रोटेक्टर जो है। तो अभी इन चीज़ों को हम हटाते हैं और इनको फिक्स करते हैं इसके ऊपर। तो लेट्स पुट दिस ऑल अवे, थोड़ी सी स्पेस बन जाए हमारे काम करने के लिए। मैं एक्सपर्ट भी नहीं हूँ इसमें, और ये बस ऐसे ही है कि हम विल गो लॉन्ग एंड विल लर्न। तो ये जो 2 अटैचमेंट हैं, इनको खोलने के लिए ये प्लग समथिंग लाइक दैट इसको बोलते हैं, मुझे अब ज़हन में नहीं आ रहा है, प्लग्स ड्राइवर या व्हाटएवर, ये इसके साथ ही है। इससे हम इन्हें लूज़ कर लेंगे। वैसे तो ये इतने टाइट नहीं है, लूज़ ही हैं। ऑब्वियसली कुछ इन्फॉर्मेशन तो इनकी हैंडे की अपनी वेबसाइट पे ही थी, उनकी वो उस पर फिल्म है, वो आप देख सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। उसमें कुछ गाइडेंस है इसके बारे में। तो लेट्स पुट दिस फर्स्ट। उसके बाद में इसके ऊपर चेन डाल देते हैं। पहले हम इसके पिछले हिस्से को फिक्स कर लेंगे, चेन को। उसके बाद में ये बार के ऊपर रेस्ट कर लेगी। इसके ऊपर, इसके बिल्कुल नीचे एक एडजस्टमेंट के लिए स्क्रू सा बना हुआ है। इसको जब हम घुमाते हैं तो ये जो बार है ये आगे पीछे जाती है। तो ये इस बार को जब हम पीछे करते हैं तो वो इस बार को जो है ना, उसकी जो टेंशन है उसको मैनेज करने के लिए, तो इसको ऊपर लगाने के बाद फिर हम इसकी टेंशन जो है ना वो एडजस्ट कर सकते हैं उस हिसाब से कि उसको हमें कहाँ पे रखना है।
बिस्मिल्लाह। ये है तो थोड़ा सा ट्रिकी चीज़ है, क्योंकि डेंजरस तो है ये। अगर इसको किसी जगह से भी किसी तरह से भी मिस हैंडल किया जाए तो ये इट कैन बिकम डेंजरस। सॉरी, इसको मुझे सारा पीछे लेके जाना है, इसको ऑल द वे बैक लेके जाना है उसको फिक्स करने के लिए। अब हम इनको बंद कर देंगे इसको। इसकी टेंशन के लिए ये पिछला हिस्सा सही तरह से बैठा नहीं है, मुझे उसको पहले फिक्स करना है। अब ये ठीक तरह से बैठ गया है इसके ऊपर। So this will go back in there और इसके ऊपर इसका गार्ड चढ़ा दें ताकि कोई नुकसान ना हो। अब यहाँ पे इसका फ्यूल डलेगा और जो ऑयल डलना है उस बार के लिए वो यहाँ पे डलेगा। इसको हमने फुल भर लिया था वो 2 स्ट्रोक ऑयल के साथ, इधर तकरीबन 50% भर के। अब उन्हें मिक्स कर लिया है हमने पहले, तो उसका रंग आप देख रहे हैं कैसे बदल गया। अब बाकी जो है इसमें और जो पेट्रोल डाल के इसको बराबर कर लेते हैं। अभी इसका कलर भी थोड़ा सा लाइट हो गया, बट स्टिल इज़ पिंकिश, इसके अंदर वो मौजूद है। इसको 2 स्ट्रोक ऑयल इसके अंदर मौजूद है। बिस्मिल्लाह।
3/4 कर दिया जाए। क्या ख्याल है? देखेंगे इसको, मेरा ख्याल है बस फुल ही करना है जब भी करना है। तो बिल्कुल ही फुल हो गया, क्योंकि ये तो कम होता जाएगा ना, उधर ऐड होता जाएगा उसमें। इधर इसका फ्यूल चला जाएगा। तो इसका टैंक तकरीबन इतने से फुल हो गया है। इसका टैंक तकरीबन इतने से फुल हो गया, ऑलमोस्ट हाफ। सो ये कपल ऑफ टैंक्स के लिए इनफ होगा ये। बिस्मिल्लाह। चेन लग गया।